हेलो माय व्यूअर्स, आज हम आ चुके हैं यहाँ पे हीरो की एजेंसी में और हमारी बाइक की सर्विस हो रही है। हमारी बाइक वॉश हो चुकी है और भैया अभी हमारी बाइक को नीचे लेके आएंगे। हमारा नंबर लग चुका है 3रा। देखते हैं भैया इसको कैसे उतारते हैं नीचे। और ये भैया ने लगा दिया हमारी बाइक को सर्विस के लिए। हमारी बाइक की सर्विस स्टार्ट हो गई है। सबसे पहले भैया ने इसका जो इंजन ऑयल है वो पुराना वाला उसको चेंज कर रहे हैं, मतलब निकाल रहे हैं। और अभी भैया इसका फ़िल्टर साफ़ करेंगे। और ये भैया हमारी बाइक की सर्विस करते हुए ब्यूटीफुल स्माइल के साथ। फाइनली अभी हमारी बाइक की सर्विस कंप्लीट हो चुकी है। भैया थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियोस। बाय बाय फ्रेंड्स।